नमस्कार, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। आज हम बात करने वाले हैं नी पेन, घुटना दर्द। आज ये समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है। पहले देखा जाता था कि जिसकी उम्र 50 प्लस या उससे अधिक हो गई है, उन लोगों में घुटने दर्द की समस्या होती थी। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि युवा वर्ग में भी नी पेन, घुटना दर्द की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है। इसका सबसे बड़ा कारण होता है हमारा लाइफस्टाइल, हमारी डाइट, हमारी फिजिकल एक्टिविटी, हमारी कोई मूवमेंट नहीं है, हमारे लेटने का तरीका, हमारे जूते पहनने का तरीका, यानी कि जो हम जूते पहनते हैं वो कंफर्टेबल नहीं है। हम सीढ़ी चढ़ते उतरते ज़्यादा है, गलत पोस्चर में हम खड़े होते हैं, या जो हम चीज़ खाते हैं वो प्रॉपर डाइट नहीं है। यानी कि कहा जाता है कि जो हम डाइट लें उसमें कैल्शियम भी होनी चाहिए, उसमें प्रोटीन भी होना चाहिए, उसमें फैट्स भी होने चाहिए, उसमें विटामिन भी होने चाहिए। लेकिन हम फास्ट फूड खाते हैं, बाजार का खाना ज्यादा खाते हैं, मिर्च मसाले ज्यादा खाते हैं, तला हुआ ज्यादा खाते हैं, जिससे पोषक तत्व हमारी बॉडी को नहीं मिलते और हमारी बोन्स एक समय पर आकर उनमें प्रॉब्लम आ जाती है। यानी कि अगर हम टेस्ट कराएं तो पता चलता है कि आपको विटामिन डी कम हो गई है, आपको कैल्शियम डेफिशिएंसी हो गई है, आपको ऑस्टियोपोरोसिस हो गई है। ऑस्टियोपोरोसिस मतलब काफी लंबे समय से आपको कैल्शियम की कमी है, आपकी बॉडी में कैल्शियम नहीं बन रहा, बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर रही। बहुत सारे लोग हमने देखे कि कैल्शियम खाते तो हैं, लेकिन जब टेस्ट कराते हैं तो उनकी बॉडी में फिर भी कैल्शियम कम आता है, क्योंकि हमने कैल्शियम खाया, हमारा डाइजेशन ठीक नहीं है। हमने खाना खाया और वो कैल्शियम जो हमने बाहर से खाया वो मोशन के रास्ते निकल गया। हमने जो कैल्शियम खाया है बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर रही है, क्योंकि हमारा डाइजेशन ठीक नहीं है। हमें यूडीएफ की समस्या रहती है, यानी कि अनडाइजेस्टेड फूड इन स्टूल। हमारे मोशन में अनपचा खाना निरंतर आता है, जिससे हमारी बॉडी में वीकनेस आ रही है, थकान हो रही है, ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है, कैल्शियम की कमी निरंतर बनी हुई है। इसके लिए एक्सरे कराया जाता है और कहा जाता है कि आपको गैप आ गई है। गैप मतलब जो हमारे घुटने की बोन्स है वो इस प्रकार से होती है, इसके बीच में एक फ्लूइड होता है जिसे हम साइनेबल फ्लूइड बोलते हैं, वो कुछ कारणवश कम हो जाता है, जिसके कारण से दो बोन्स आपस में रगड़ खाने लग जाती है। क्योंकि वहां बहुत सारी नर्व्स हैं, मसल्स हैं, वो जब उस खाली स्पेस में आ जाती है तो बहुत एक्यूट पेन हो जाता है, जिससे व्यक्ति को चलने में, उठने बैठने में बहुत परेशानी आती है और डॉक्टर कहते हैं कि आपको सर्जरी करानी पड़ेगी, आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा। पेशेंट ऑपरेशन के नाम से ही डर जाता है, पेशेंट ऑपरेशन नहीं कराना चाहता, या उसने जो हॉस्पिटल में ऑपरेशन की फीस पता की वो बहुत अधिक है, 2.5 लाख 3 लाख रुपए हर पेशेंट नहीं दे पाता। लेकिन उसको परेशानी इतनी ज्यादा है कि घुटना, सूजन आ गई है घुटने पर, बिल्कुल घुटना लाल जैसा हो रहा है, बहुत ज्यादा उसको जबरदस्त सीवियर पेन रहता है। तो आज एक छोटा सा ट्रीटमेंट मैं आपको सिखाने वाला हूं। आप ये ट्रीटमेंट कुछ दिन रेगुलर करेंगे तो आपकी नी पेन की समस्या, घुटने दर्द की समस्या, चाहे उसमें गैप आ गया है, चाहे उसमें साइनेबल फ्लूइड कम हो गया है, चाहे डॉक्टर ने ऑपरेशन कराने की सलाह क्यों ना दे दी हो, हमेशा के लिए ठीक हो जाने वाली है। तो आइए देखते हैं कैसे करें हम नी पेन के लिए ट्रीटमेंट। आइए, नी पेन के लिए बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट, पेशेंट को सीधा लेटाना है और अपने हाथों से 10 से 12 बार इस प्रकार से हमको रब करना है। फिर घुटने के आसपास अपनी अंगूठे उंगली की हेल्प से हमें इसे क्लॉकवाइज करना है चारों तरफ से। ये अंगूठा यहाँ रखना है, ये अंगूठा नी कैप को फ्री करना है इस प्रकार से। अपने हाथ की हेल्प से हमें नीचे से ऊपर जर्क देना है। इस प्रकार से करना है। उसके बाद देखेंगे ये पैर यहां रखना है और इस प्रकार से नीचे से ऊपर हमें प्रेशर देना है 3 से 4 बार, ऐसे इधर, फिर दोनों पैरों से। इस प्रकार से हमें ये ट्रीटमेंट करना है। एक पैर में तकलीफ है
तो आपको एक पैर में करना है, दोनों में है तो दोनों में कर सकते हैं। बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट है ये घुटने की समस्या के लिए। करते के साथ ही पहले दिन से आपको बहुत रिलीफ आने वाला है। आप खुद ट्राई करें और आश्चर्यचकित परिणाम आप देखें। दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना क्या ऐसे कारण हैं जिसके कारण से हमें नी पेन की समस्या कम उम्र में भी हो जाती है, क्या उसके लक्षण होते हैं और कैसे हम उसका ट्रीटमेंट करें विदाउट मेडिसिन। हम घुटने की समस्या को इस ट्रीटमेंट के माध्यम से 100% ठीक कर सकते हैं। फिर भी कोई दिक्कत रहती है, आप ठीक प्रकार से नहीं कर पा रहे, उतने अच्छे रिजल्ट से नहीं आ रहे, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे क्लिनिक पर विजिट कर सकते हैं। आप कुछ दिन ट्रीटमेंट रेगुलर लीजिए, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है थोड़ा समय जरूर लेगी, लेकिन धीरे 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 इसमें आपको चेंजेस आएंगे और एक समय पर आप 100% ठीक हो जाएंगे। और जो डॉक्टर ने ऑपरेशन की आपको सलाह दी है, आप ऑपरेशन से भी बच सकते हैं और उस पर जो लाखों रुपए खर्च होने वाले या उसके कारण से जो आगे आपको परेशानी आने वाली है, आप उन सब से बच सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों, आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन बटन जरूर दबा लें, जिससे कि जो भी वीडियो हेल्प पर हम बनाए उसका नोटिफिकेशन टाइम टाइम आपको मिलता रहे। धन्यवाद।